अस्सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो यार आज आपको फिर से रूफटॉप मिनी रूम में वेलकम हो गया। यार आज बहुत प्यारा मौसम हुआ है, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो यार जानवर वगैरह तो अंदर ही हैं। चुप कर बे कुत्ते। आपको मैंने एक और चीज़ भी दिखानी थी कि ये जो हमारा झोला है ना, ये उड़ने लग गया है। और हमारी मुर्गी, ये जो मुर्गा है, मुर्गी को चोंच लगाने लग गया है। यानी कि अब मुर्गी के अंडे देने में थोड़ी सी देर ही रह गई है। तो यार बारिश का मौसम है, बारिश को एंजॉय करते हैं। और ये जो इनका जो है रोलने वाला प्रोग्राम, मिट्टी प्रोग्राम, इसको भी हम कवर कर देते हैं। तो पहले मैं इसको कवर करता हूँ, ठीक है, इस वाली फ्लैग से, फिर आगे का व्लॉग कंटिन्यू करता हूँ। फाइनली गाइस मैंने इसको कवर कर दिया है। तो अब बारिश का थोड़ा सा मज़ा ले लेते हैं। पौधे वगैरह तो मज़ा ले ही रहे हैं, तो पौधे वगैरह भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यार ये देख सकते हैं आप, ये लेमन है, ठीक है, ये लेमन है, एक लगा हुआ है, बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो ये बाजरा देखें यार, वाह। जब आपने लास्ट व्लॉग देखा होगा तो यार ये इतना बड़ा नहीं था। आपको मैं दिखा देता हूँ। और कलियों के पौधे ने भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कलियाँ देनी शुरू कर दी हैं। और न्याज़बो वगैरह भी यार हमारे पास बहुत ज़्यादा पड़ा है। ये है जी लेमन का बच्चा, जो कि हमने लेमन में से निकाला था। तो यार कैसा लगा आपको ये छोटा सा व्लॉग। अगले व्लॉग में इंशाल्लाह मैं आपको उसकी झोले की उड़ान दिखाऊंगा। और आप बारिश को जल्दी जल्दी से एंजॉय करें। हमारे चैनल रूफटॉप को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे व्यूज़ बढ़ सकें। अल्लाह हाफ़िज़।